हेलो गाइस, तो आपका स्वागत है मेरे चैनल रिव्यू फ्रॉम हकला में। हम आज बात करेंगे कैन में जो ऑन गोइंग है, जिसका नाम है कैंप फायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड विथ माय अपसर्ड स्किल सीजन 2। इसका अभी एपिसोड 8 आया है। इसके स्टूडियो का नाम है माप्पा और इसके डायरेक्टर हैं मासुदा कियोशी। तो देर न करते हम इसकी स्टोरी पे आते। तो इसकी स्टोरी चालू होती, हमारा हीरो मुकोदा और उसके साथी फेल उससे बात कर रहे होते हैं कि आज दोपहर के खाने में क्या है। तो वो वहाँ कहता है कि तुम लोगों ने अभी तो ब्रेकफास्ट खाया है। तो बोलता है तो हाँ, तो हमेशा हम लोग को फ्यूचर का सोचना चाहिए क्या होगा। तो पर हीरो वहाँ बोलता है कि मैं ब्रेक लेना चाहता हूँ थोड़े दिन। जो बात उसके फेमिलियर को अच्छी नहीं फील होती है, पर हीरो कहता है कि मैं खाना चाहता हूँ बारबेक्यू मीट। जो बातें फिल को बहुत अच्छी लगती है और उन लोग फैसला करते हैं कि वो एक बारबेक्यू ग्रिल लेंगे। उस बारबेक्यू ग्रिल को लेने के लिए वो वहाँ के ब्लैक स्मिथ की शॉप पे जाते हैं, पर सभी ब्लैक स्मिथ उसे लात मार के या पीट के गुस्से में वहां से भगा देते हैं। और और हमारा हीरो भाग जाता है। हमारा हीरो पहुंचता है वाइस गिल्ड मास्टर के पास अपनी पेमेंट लेने के लिए। तो वहां पे वो अपनी प्रॉब्लम उससे उनसे शेयर करता है। तो वो कहता है क्योंकि ये डोलन सिटी ऑफ टंजन है, इसलिए यहाँ के जितने ब्लैक स्मिथ है वो वेपन के लिए बहुत ही ज़्यादा पैशनेट हैं। और कोई भी कुकिंग वाला सामान बनाने में इतना खास रुचि नहीं रखता है। पर वो सब ड्रॉप है। अगर तुम उन्हें दारू ऑफर करो तो क्या पता वो तुम्हारी बात मान जाए। तो हीरो को यह प्लान बहुत ठीक फील होता है और हीरो जाता है अपनी ग्रोसरी से विस्की मारता है ऑर्डर और पहुंचता है दूसरे ब्लैक स्मिथ के पास, जहाँ पे वो यही बात उससे बोलता है उसे क्या चाहिए। पर वो ब्लैक स्मिथ उससे बोल देता है कि मेरे पास टाइम नहीं है। और वो कहता है क्योंकि मैं एक प्यारा ड्रॉफ या ब्लैक स्मिथ हूँ, इसलिए मैंने तुम्हें मारा नहीं। नहीं तो दूसरे कह जाते तो तुम मार खाते। तो वो बोलता मैं पहले ही मार खा के आया हूँ। फिर जब वो जाने लगता है वो कहता मेरी बात सुनो, अगर मैं तुम्हें अल्कोहल दूं, क्या आप मेरी बात मानेंगे? वर्ल्ड बेस्ट अल्कोहल। तो फिर वो उसे अल्कोहल देता, वो टेस्ट करता, उसे बहुत अच्छी फील होती कि अल्कोहल बहुत अच्छी है। और वो बारबेक्यू ग्रिल को बनाने के लिए मान जाता है। पर वो मांगता है 10 बोतल विस्की। और हीरो कहता है ठीक है, मैं ले आऊँगा। और वो हीरो वापस जाता है अपने होटल में और वहाँ रुकता है। और वहाँ वो अल्कोहल के बारे में सोच रहा था और उसे याद आता उसने बहुत दिन से गॉड्स को कोई भी चीज़ नहीं दी है। फिर वो गॉड से बोलता है कि मुझे माफ़ कर दो, मैं आपको भेजता हूँ। पर सभी गॉड बहुत नाराज होते हैं। और उसमें जो हमारी फर्स्ट गॉड थी वो कहती मुझे केक खाना, मैं वेट कर रही थी पर तुमने हमें कुछ भी ऑफर नहीं किया। वहाँ बहुत बहस होती है। उसी वक्त गॉड ऑफ वार और गॉड ऑफ ब्लैक स्मिथ ये बोलते हैं कि जो तुम्हारी ऑनलाइन ग्रोसरी में दूसरे ऑप्शन आए, इसमें क्या पता अल्कोहल का भी एक अलग ऑप्शन आए। तो जल्दी से तुम करो लेवल अप, क्योंकि अगर तुम लेवल 40 पे पहुंचते हो तुम्हें फिर से यही तुम्हारी स्किल और हाई हो जाएगी। क्या पता तुम्हें
अल्कोहल चूज करने का भी मौका मिले। सारे गॉड यही कहते हैं और उनकी अपनी अपनी चॉइसेस है कि हमें ये चाहिए, हमें ये चाहिए। तब मुकोदा कहता है कि मैं फास्ट डेवलप नहीं होना चाहता और मुझे आप लोग फोर्स ना करें। अगर आप लोग फोर्स करेंगे तो मैं आपको भेजना चीज़ें बंद कर दूंगा और ये जो ब्लेसिंग दी है वो भी वापस ले लो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। पर इससे इससे गॉड थोड़ा डर जाते, तो बोलते ठीक है तुम्हें जैसे रहना रहो, पर हमारे जो तुम हमें चीज़ें भेजो उसका भेजो हमें डबल, क्योंकि तुम्हारा लेवल हो गया है हाई और हमारी पावरों की वजह से तुमने एक डंजन क्लियर किया, उसका तुम्हें बहुत पैसा मिला है, इसलिए इसलिए ये होना चाहिए। तो हीरो उनकी बात मान लेता और हीरो इस बार गॉड्स को मौका देता, वो क्या लेना चाहते हैं वो चूज कर ले खुद, और गॉड्स धीरे धीरे चूज करते हैं। फिर हीरो पहुंचता है हमारे ड्वार्फ ब्लैक स्मिथ के पास, जहां वो पहुंचता और पूछता है क्या मेरा बारबेक्यू ग्रिल तैयार हो गया। तो वहाँ ब्लैक स्मिथ कहता है हाँ वो रेडी है, तुम चाहो तो उसे टेस्ट कर लो मेरे बैकयार्ड में। हीरो वहाँ जाता है, फूड को कुक करना चालू करता है। तभी वहाँ ब्लैक स्मिथ पहुँचता है और बोलता है कि मैं भी इसमें फूड रखता हूँ, मैं भी टेस्ट करके देखो हम लोग। तो हीरो कहता है चलो हम लोग फूड शेयर कर लेंगे। फिर जब हमारा ड्रॉप ब्लैक स्मिथ ये सब खा के देखता है, वो टेस्ट में पागल हो जाता है और वो सोचता है कि अगर मैं इसके साथ अपनी विस्की भी पीऊँ तो इसका टेस्ट और ज़्यादा हो जाएगा। विस्की अपनी लेके आता, पर हीरो वहाँ उसे रोक देता है। कहता है ये तुम लाओ, दो मुझे, मैं तुम्हें कुछ खा देता। और वो एक साइड में जाता और वहाँ उसके लिए एक ड्रिंक तैयार करता है। इसमें वो आइस डालता है, सोडा डालता है और उसे देता है। उसे वो टेस्ट और भी अच्छा फील होता है। फिर उसके बाद जब वो उसका ग्लास देखता है जो बहुत ही खास धातु का बना हुआ है, जिसे बनाया है हमारे सुई ने, जो सबसे महंगी धातु से बना हुआ है, जिसका आप नाम जानते हैं मिथ्रिल से। वो देखता है, कहता है ठीक है। और फिर उसके बाद ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। बात करते हैं इसके रिव्यू की, तो मैं इसका रिव्यू करूं तो ये कहना चाहूँगा ये बहुत ही रिलैक्सिंग एपिसोड है, क्योंकि इसमें कुछ खास नहीं हुआ। हीरो ने सिर्फ एक लिया है बारबेक्यू ग्रिल और पहली बार उसने दूसरी चीज़ें की है ऑर्डर, जैसे विस्की, बस और कुछ खास नहीं। पर जैसी इन लोग स्टोरी ले गए, इसमें 20 मिनट कैसे बीत जाता है आपको मालूम नहीं होता है, क्योंकि हीरो जब जितने भी ब्लैक स्मिथ के पास जाता है उसे लात मार के भगाता है। वो सीन देखने लायक था। और जब हीरो लास्ट ब्लैक स्मिथ के पास जाता है और एक प्लानिंग के साथ जाता है कि मैं उसे एक तरह से घूस दूंगा कि वो मेरी बात मान ले, और बात मान लेता है। ये सीन बहुत ही अच्छे है। और सबसे अच्छा सीन होता है जब वो गॉड से बहस करता है, गॉड्स उसे डांटते हैं और वो अब यहाँ गॉड से खौफ नहीं खाता कि गॉड से वो भी उनसे बहस करता है। एकदम उनका एक तरह देखा जाए बातें अब होने लगी हैं फ्रेंडली। तो ये देखने में मुझे बहुत ही अच्छा फील हुआ। और दूसरा है कि जितने गॉड से उन्होंने उसके वर्ल्ड के बारे में जान लिया है कि वहाँ क्या क्या फूड मिलता है और क्या क्या ऑप्शन है, तो उसके बारे में भी वो उसमें बात करते हैं, ये भी ठीक है। और
और फिर इसमें दिखाते हैं गॉड प्लान भी कर रहे हैं कि हीरो का जल्दी जल्दी हाई लेवल हो जाए, लेवल 40, इसलिए वो उसे एक स्किल दे देते जिसका नाम है डबल एक्सपी, जिससे कि वो उसकी रैंक हाई जाए और इनको ज़्यादा दारू पीने का मौका मिले। तो ये प्लानिंग भी बहुत अच्छी है। और इसमें धीरे धीरे हीरो के नए नए दोस्त होते जा रहे हैं। जैसे कि पहले दोस्त थे इसके गिल्ड मास्टर, वाइस गिल्ड मास्टर, अब एक ब्लैक स्मिथ भी, क्योंकि इसने उसको दारू दी और अपना फूड दिया जो काफ़ी टेस्टी था, इससे वो भी एक तरह से उसका जानने वाला और दोस्त हो गया। तो ये भी देखने में अच्छा है। बाकी हम बात करें, स्टोरी बहुत धीमी लेके जा रहे हैं, पर ये इसमें ठीक है कि स्टोरी कहीं आपको अब बोरिंग फील नहीं हो रही है। अभी हमें देखना ये शहर कब छोड़ेगा ये, क्योंकि इसका एक तरह से ड्रीम है कि ये जाना चाहता है सी के पास और सी फूड खाना चाहता है। तो ये देखने लायक अच्छा हो कि वहाँ उसे कैसे मॉन्स्टर मिलते हैं और वहाँ हीरो कैसे रिएक्ट करता है। और हीरो को इन्होंने स्किल दी है धीरे से, जिसका नाम है डबल एक्सपी। क्या हीरो को उसके बारे में मालूम होगा, और जब मालूम होगा तो उसका रिएक्शन देखने लायक होगा। और ये लेवल 40 कितनी फास्ट जाता है ये देखने लायक होगा। और इसका क्या खुलता है इस बार, ये भी ये भी मैं देखना चाहता हूँ। तो अगर देखा जाए एपिसोड 8 बहुत ही अच्छा है। अगर मैं इसे रेट करूँ, मैं इसे दूंगा 10 में से 9, क्योंकि इस ये जो हम लोग कहानी देख रहे हैं, इसमें कुछ खास फाइटिंग के बारे में था भी नहीं। ये फूड के बारे में और एक शांत व्यक्ति के बारे में जो फाइट नहीं चाहता, वो शांति से रहना चाहता और वो शांति से रह रहा है। तो ये काफ़ी ठीक है। और उसी बीच घूमते हुए इसके दोस्त भी बन रहे हैं नए नए। तो ये भी बहुत अच्छा, इसीलिए मैंने इसे 8 रेट किया, क्योंकि स्टोरी ये वाले एपिसोड की स्टोरी बहुत स्मूथ गई है। ये बहुत ही अच्छा, और उसमें धीरे धीरे नए कैरेक्टर ला रहे हैं। ये ये भी ठीक है। और इसमें जहाँ जितने एपिसोड आ रहे हैं, जहाँ खत्म हो रहे, जैसे ये जो 8वां एपिसोड है जहाँ पे हुआ है खत्म, हमें नहीं मालूम इसके आगे क्या होगा। अब हम इस कहानी से क्या एक्सपेक्ट करें, इसका हमें कोई आइडिया नहीं है। तो ये काफ़ी ठीक है। तो हम इसी के साथ रिव्यू ख़त्म करते हैं। बाय बाय।